तो हेलो व्यूअर्स, पॉकेट रॉकेट या मैन ऑफ स्टील, इन दोनों के नाम पे बहुत विवाद होता है। आज हम देखने वाले हैं प्लास्टिक और मेटल के अलावा भी इन पे क्या क्या डिफरेंस है। ड्यूक 398 सीसी की बाइक है और अपनी GT 648 सीसी की बाइक है। देखो यार, इस दुनिया में सीसी मैटर नहीं करता, इस दुनिया में मैटर करता है पावर। तो पावर के मुताबिक तो GT 650 जीत जाती है। ड्यूक एक नेक्ड स्पोर्ट बाइक है और GT से इसका वजन बहुत ज्यादा कम है, तो ये इग्निशन में तो किसी को देखती नहीं है, बट टॉप एंड में GT खींच देती है पूरी तरह से। बात करी जाए फीचर्स की तो यार नेकेड स्पोर्ट्स में ज्यादा फीचर होते हैं अकॉर्डिंग टू कैफे रेसर, और कीमत की बात की जाए तो हमेशा पावर वाले ऊपर ही होते हैं। तो यहाँ पे भी वही हुआ। मैंने अपनी तरफ से तो पूरा कंपैरिजन कर दिया। अब आपको बताना है कमेंट में कौन सी आपकी फेवरेट है। बाकी वीडियो को लाइक करो, चैनल पे नए चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं इसी नई मस्ती वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।